But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my क्यों लगने वाला है, यानी ये हमारे प्लेन का लोअर विंग है। और दोस्तों इसके बाद जो दूसरे नंबर का विंग है ये थोड़ा इससे बड़ा है, तो ये हमारा मिडिल वाला विंग होने वाला है। आप देख सकते हैं इसका साइज इससे कुछ बड़ा है। और फाइनली ये है हमारा तीसरा विंग जो कि सबसे बड़ा है और ये सबसे ऊपर की तरफ लगने वाला है। तो चलिए दोस्तों फटाफट अपने फ्यूजलाज को रेडी करते हैं और उसके बाद विंग सेक्शन को कंप्लीट करेंगे। साइज दिए हुए हैं, ये आपको कैसे ज्वाइन करना है इसके बारे में हम बताएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ सबसे पहले ऊपर F1 लगाना है, इसके बाद दूसरे नंबर पे F2 लगेगा, फिर F3 एक सेक्शन है वो लगेगा, और फिर F4 है ये सेक्शन, ये लगेगा। तो टोटल 4 सेक्शन इसमें स्टार्टिंग में लगेंगे जिनको हम हॉट ग्लू की हेल्प से भी चिपकाने वाले हैं। तो हमें क्या करना है, सिंपली ये वाला सेक्शन इस तरीके से रहेगा। तो ये हमारा F1 सेक्शन है, हम इसको आगे की तरफ कुछ इस तरह से लगाएंगे जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से लगेगा। और F2 सेक्शन है वो यहाँ पर कुछ इस तरीके से लगेगा। इसके बाद F3 सेक्शन रहेगा, ये F3 सेक्शन है, इसको यहाँ लगाएंगे। और फाइनली F4 सेक्शन जो यहाँ पर लगेगा कुछ इस तरीके से। इस तरीके से हमारा ये वाला फ्यूजलाज का सेक्शन कंप्लीट होगा। चलिए फटाफट इसको हॉट ग्लू से लगाते हैं।
दोस्तों अब हम अपने सभी प्लेन के पार्ट्स को पैकेजिंग टेप की हेल्प से कवर करने वाले हैं, तो आपको भी कुछ इस तरीके से इस पैकेजिंग टेप की हेल्प से इसको कवर करना होगा। अब बारी है हमारे विंग्स को फ्यूजलास से ज्वाइन करने की, तो आपको कुछ इस तरीके से मार्क कर लेना है। टोटल जो सबसे छोटा विंग है वो नीचे की तरफ लगेगा, उससे बड़ा विंग बीच में लगेगा और सबसे बड़ा विंग सबसे ऊपर की तरफ लगेगा। तो आपको पैकेजिंग टेप अच्छे से कट करके हॉट ग्लू लगाकर इन सभी विंग को जोड़ लेना है। के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ बैम्बू स्टिक, और ये बैम्बू स्टिक मैंने काट लिए हैं, आप देख सकते हैं 2, 4, 6 टोटल 6 पीस है। तो हम इनको अपनी मैन विंग को ज्वाइन करने के लिए वो यूज़ करने वाले हैं। चलिए मैं दिखाता हूँ आपको कैसे, और मैं अगर इनकी लंबाई बताऊँ आपको, इन बैम्बू स्टिक की जो टोटल लंबाई है वो है 10 सेंटीमीटर यानी 4 इंच। तो चलिए फटाफट अपर विंग को माउंट करते हैं। दोस्तों मैन विंग को अच्छे से सेंटर करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से बैम्बू स्टिक की हेल्प से इस विंग को ज्वाइन करना है। आप देख सकते हैं कि मैंने मार्क कर लिया है, सबसे पहले मार्क करने के बाद बैम्बू स्टिक अच्छे से हॉट ग्लू की हेल्प से मिडिल वाली विंग से लगा दिया है। और अब मैं क्या करने वाला हूँ, जो हमारी मैन विंग है ऊपर वाली उसमें मार्क करूँगा, और होल करने के बाद बैम्बू स्टिक को हॉट ग्लू से उसके अंदर अच्छे से चिपका दूंगा, जिससे हमारा विंग काफ़ी स्टेबल हो जाएगा। तो आपको भी कुछ इसी तरीके से करना है। दोस्तों तीनों विंग को अच्छे से ज्वाइन कर दिया है, और ज्वाइन करने के बाद हमारा प्लेन कुछ इस तरह दिखाई दे। अब हम अपना वर्टिकल स्टेबलाइजर को ज्वाइन करने वाले हैं, चलिए फटाफट उसको भी लगा लेते हैं। वर्टिकल स्टेबलाइजर को लगाने से पहले आपको इसको सेंटर से अच्छे से मार्क कर लेना है, और मार्क करने के बाद सेंटर में एक होल करना है, और होल करने के बाद अपने वर्टिकल स्टेबलाइजर को कुछ इस तरीके से हॉट ग्लू से इसके अंदर लगा देना है, जिससे काफ़ी अच्छे तरीके से चिपक जाएगा और काफ़ी स्टेबल भी रहेगा। तो फ्रेंड्स अब हम अपने प्लेन में अपनी इलेक्ट्रॉनिक को इंस्टॉल करने वाले हैं। दोस्तों मैं इसमें 3 सर्वो मोटर्स को यूज़ करने वाला हूं, क्योंकि इसके अंदर रडर नहीं रहेगा, क्योंकि हमारे एलरोन रहेंगे तो रडर की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसलिए मैं इसमें 3 सर्वो यूज़ करने वाला हूं। पावर देने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूं 30 एम्पेयर का सिमोंग वाला ESC, मेरे पास काफ़ी दिनों से पड़ा हुआ था, तो मैं सोच रहा हूं इसी को यूज़ कर लेता हूं। और फाइनली मैं 1000 kV का BLDC मोटर यूज़ करने वाला हूं विद 10 इंच प्रोपेलर। आप इसमें 1400 kV विद 8 इंच प्रोपेलर भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है हमारी एलरोन के कनेक्शंस, जो हमारी एलरोन होने वाली है। हमने क्या किया है, सिंपली 2 सर्वो लिए हैं, और इनका प्लस प्लस माइनस माइनस और सिग्नल सिग्नल तीनों वायर को एक साथ ज्वाइन करने के बाद आप देख सकते हैं ये प्लस, ये माइनस और ये सिग्नल, तीनों वायर एक साथ कनेक्ट करने के बाद इधर से रिसीवर के लिए एक आउटपुट निकला है, जो हमारे रिसीवर में लगने वाला है। तो आपको भी कुछ इसी तरीके से अपने सर्वो के कनेक्शन करने हैं, और इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि जो आपकी सर्वो है ना, वो दोनों बिल्कुल डिफरेंट टाइप होने चाहिए। अगर आप एलरोन में सर्वो यूज़ कर रहे हैं तो इनकी डायरेक्शन आपको कुछ इस तरह का रखनी है, यानी इस वाले का फेस इधर को और इस वाले का फेस इधर को होना चाहिए। ये आप देख सकते हैं इसका फेस इधर को, इसका फेस इधर को रहेगा। तो इस तरीके से आपकी एलरोन वाली जो सर्वो है वो काम करने वाली है। करने की दोस्तों सबसे पहले आपको CG मार्क कर लेना है, बैटरी वगैरह सब लगा लेना है, और उसके बाद अपना लैंडिंग गियर अटैच करना है। तो आप देख सकते हैं मैंने लैंडिंग गियर बना लिया है प्रॉपर, और यहाँ पर मार्क कर लिया है, मैं यहाँ पर अपना लैंडिंग गियर लगाने वाला हूँ। तो जो एक्स्ट्रा टेपी पैकेजिंग टेप थी वो मैंने हटा दी है, जिससे हॉट ग्लू अच्छे से चिपक सके। तो मैं यहाँ पर सिंपली हॉट ग्लू लगाऊंगा और उसको यहाँ पर चिपका दूंगा। चलिए फटाफट इसको करते हैं।
सो फ्रेंड्स फाइनली अब हमारा प्लेन बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है और आप देख सकते हैं प्लेन देखने में कितना अच्छा लग रहा है। और दोस्तों फ्लाई करने में भी ये प्लेन बहुत ही अच्छा है, ये बहुत अच्छे तरीके से फ्लाई करता है क्योंकि इसके अंदर 3 विंग है तो बहुत अच्छी लिफ्ट जनरेट करता है। तो चलिए दोस्तों अब अपने प्लेन को फ्लाई करते हैं।